नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन न्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश करो जीट कफ फार्मूला का रिव्यू। जीट कफ फार्मूला मशहूर दवा में से एक है। दोस्तों जानते हैं इसके यूजेस, कंपोजिशन, साइड इफेक्ट्स, प्रिकॉशन और डोसेज के बारे में पूरी जानकारी। ये मल्टी सिम्टम्स कफ के इलाज की बेहतरीन दवा है। जानते कौन से मल्टी सिम्टम्स है? दोस्तों नाक बहना, छींक आना, गले में खराश, आंखों से पानी आना, सर्दी के इलाज की बेहतरीन दवा है। दोस्तों ये एलेम्बिक फार्मास्यूटिकल का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। मल्टी सिम्टम्स कफ, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक के इन्फेक्शन और एलर्जी की वजह से होता है। कॉमन कोल्ड और फ्लू की वजह से भी हो सकता है। ये 100 ml की बोतल में आता है। टेस्टी कफ फार्मूला है। मेंथोल का फ्लेवर है, इजी टू यूज़ और इजी टू ट्रैवल है। यह कैरामल कलर का कफ सिरप है, फूटने की कोई रिस्क नहीं। दोस्तों ये लोगो देखिए यहाँ पे और एक कैप पे भी, ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल जीट कफ फार्मूला खरीदा है। ये बहुत ही सस्ता है, इसकी कीमत है सिर्फ 77 रुपीज़ फॉर 100 ml। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन अवेलेबल है। दोस्तों जानते हैं इसका कंपोजिशन जानने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कीजिए और बेल आइकन को दबाएं, जिससे आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्रीमियम मिल सके। दोस्तों इसमें डाइफेनहाइड्रामाइन, अमोनियम साइट्रेट और सोडियम साइट्रेट। दोस्तों ये रनी नोज, स्नीजिंग, सोर थ्रोट, वाटर आइज सिम्टम्स दिखते तो आप डॉक्टर से जीट कफ फार्मूला का प्रिस्क्रिप्शन की डिमांड कर सकते हैं। बढ़िया रिजल्ट है, सिर्फ 15 मिनट्स में असर दिखता है। मल्टी सिम्टम्स कफ से राहत देता है। कफ और कोल्ड से सुकून भरी राहत मिलती है। सोर थ्रोट कम होता है। इसे डॉक्टर की सलाह से ले, अवॉइड सेल्फ मेडिकेशन। साइड इफेक्ट है जो यहाँ पे लिखा है, ड्राउजीनेस। ये दवा लेने के बाद ड्राउजीनेस होता है, मतलब थोड़ी सी नींद आने जैसा अनुभव। ड्राइविंग है हेवी मशीनरी, इसे लेने के बाद ऑपरेट ना करें। डोज है 2 से 5 साल तक 2.5 ml 4 बार और 6 से 12 साल तक 5 ml 4 बार और 12 साल के आगे 2 चम्मच 3 बार। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।